वो कहते हैं लफ्ज़ों से क्या होता है, हालांकि लफ्ज़ ही कायल करते हैं, लफ्ज़ ही मायल करते हैं और लफ्ज़ ही घायल करते हैं। एक अच्छा लफ्ज़ टूटे हुए इंसान को जीने की हिम्मत दे सकता है और एक बुरा लफ्ज़ मुस्कुराते हुए चेहरे से भी सुकून छीन सकता है। इसीलिए बोलने से पहले सोच लिया करो, क्योंकि ज़ख्म तलवार के हों या लफ्ज़ों के, दोनों भर तो जाते हैं मगर उनके निशान अक्सर बाकी रह जाते हैं। इंसान अपनी ताकत से नहीं, अपने अल्फाज से पहचाना जाता है। इसलिए ऐसे लफ्ज़ बोलो जो दिल जीतें, दिल तोड़े नहीं।